है फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक मोबाइल का बैटरी है और इसका कनेक्टर जो है कट गया है। कई बार क्या होता है, मोबाइल का बैटरी जो निकालते वक्त कनेक्टर टूट जाता है या कट जाता है, तो उसको कैसे रिपेयर करेंगे और कैसे इसको कनेक्ट में जो है इसको ज्वाइंट करेंगे, उसके बाद मोबाइल में इसको चालू करेंगे लगा करके, तो वही आज देखने वाले हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। इसको जोड़ने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं, ये प्रिंट जो यहाँ पर रहता है 3 कनेक्शन। सबसे पहले आप इसमें कनेक्शन में आपको जो है जंपर करना होगा, तो सबसे पहले इसमें हम जंपर करेंगे, उसके बाद बैटरी में कनेक्ट जो है जंपर में मारेंगे। तो आप चलिए, अब वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए, उसके बाद ही आपको समझ आएगा, वरना समझ नहीं आएगा। देखिए, सबसे हम एक चिमटे की मदद से एंड चाकू की मदद से इसको जो है स्केच करेंगे। आपके पास अगर ऐसे नहीं है तो आप ब्लेड के भी उपयोग कर सकते हैं। देखिए, ऐसे करके इसको जो है स्केच मारेंगे, उसमें आपको पेंटेड दिखाई देगा। आपको आराम से जो आप इसमें जंपर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। जैसे बैटरी चलता था वैसे ही चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए, इसको मैं जंपर जो है इसको स्केच करके मार के दिखाते हैं, उसके बाद स्केच कर दिया हूँ। इसमें 3 पेंट होता है, तीनों में आपको जंपर करना होगा। एक ये हो गया, एक यहाँ पे करेंगे, और एक जो बीच वाला रहता है बीच में, वहाँ डायरेक्ट हम जो इसमें जंपर मारेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर स्केच मारेंगे तो सट जाएगा, तब बाद में दिक्कत होगा, शॉर्ट करेगा। तो सबसे पहले इसको दोनों हम जंपर करेंगे, उसके बाद बीच वाले में जंपर करेंगे। तो सबसे पहले इसमें पेस्ट लगाएंगे, उसके बाद ही जंपर होगा। देखिए, मेरे पास जंपर वायर है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई पतला सा वायर होना चाहिए, उससे आप आराम से जो है, अगर जंपर वायर है आपके पास तो और बढ़िया बात है। अगर नहीं है तो भी आप जो है कोई पतला वायर से आप कर सकते हैं, बाकी सटना नहीं चाहिए आपस में। चलिए, इसे प्ले सोल्डिंग करते हैं, दिखाते हैं आपको कैसे सोल्डिंग करते हैं इसमें। ध्यान दीजिए, इसमें बढ़िया सोल्डिंग करना है, ताकि बाद में जो है कोई दिक्कत अगर मोबाइल में शॉर्ट भी होगा तो वायर नहीं जाना चाहिए। और हटा हटा कर जो इसमें सोल्डिंग करना होगा, आपस में नहीं सटना चाहिए। देखिए, मैंने एक इसको जो है मैं जंपर कर दिया हूँ। चलिए, इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। अगर आपको आवाज़ आने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो उसके लिए मैं सॉरी, माफ़ी चाहता हूँ। मैं यहाँ पे शॉप जो है मेरा बाज़ार में है, यहाँ पे थोड़ा बहुत शोर होता रहता है। अगर आप काम फ्री में सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कोई भी क्वेश्चन होगा उस आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, 100% जवाब दिया जाएगा आपके क्वेश्चन को। इसको भी हम कट कर देते हैं यहाँ से। देखिए, निकल गया। इसको जो अच्छे से सोल्डिंग करना होगा, तभी नहीं तो उखड़ जाता है ये।
चलिए इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। और इसमें एक और वायर जो है इसमें बीच वाला पेंटेड जो रहता है उसमें उसको ज्वाइंट करना है। और इसका वायर आपको जो है सटना नहीं चाहिए आपस में, नहीं तो बैटरी खराब भी हो सकता है, मोबाइल भी ऑन नहीं हो सकता है, होगा तब फिर आपको बाद में दिक्कत होगा। तो सोल्डरिंग करते वक्त आप ध्यान दे करके जो है उसको सोल्डरिंग करना है। बीच वाला वायर जो रहता है इसको जो है अंदर में सोल्डरिंग, जिसको यहाँ पेंट जाना रहता है वहाँ पर जाके इसको सोल्डरिंग करना है। देख सकते हैं आप, मैंने इसको तीनों वायर को जो है कनेक्ट कर दिया हूँ इसमें। और इसको बैटरी में कहाँ कनेक्ट करना है चलिए मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो आपको यहाँ पे कनेक्ट करने में आपको दिक्कत होगा, बार बार सटेगा इसमें, तो उसको लिए आपको इसको जो है खोलना होगा। चलिए आपको दिखाते हैं कहाँ इसको जो है जम्पर की मदद से इसको सोल्डरिंग करेंगे। देखिए आराम से जो खुल जाएगा, ये कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। एक कवर लगा है इसको प्लास्टिक का, इसको निकालना है। देखिए जो जहाँ पे इसको जो ज्वाइंट रहता है इसको वहीं पे सोल्डरिंग करना है। देखिए एक यहाँ पर सोल्डरिंग करना है साइड में, और एक यहाँ पे जो आपको प्रिंटेड दिख रहा है बीच वाला वायर यहाँ पे कनेक्ट करना है। ध्यान दीजिएगा, आपको बीच वाला वायर जो रहता है बैटरी का इसको एक यहाँ पे सोल्डरिंग करना है, और दोनों वायर जो यहाँ पे स्केच करके एक यहाँ पर देखिए लिखा हुआ प्लस एंड माइनस, और बीच वाला जो रहता है एक यहाँ पर सोल्डरिंग करना है। तो इसको हम स्केच करके ये ऐसे करके था। देखिए ये ऐसे करके था, तो ये वाला तार जो आपको यहाँ पर सोल्डरिंग करना है। उल्टा पुल्टा करने से नहीं होता है, बना काम नहीं करेगा आपका। देख सकते हैं मैंने दोनों वायर को जो इसको ज्वाइन कर दिया हूँ। एक पिछला वाला वायर जो है इसमें रह गया है, तो पिछला वाला वायर आपको क्या करना है, इसको ऐसे पलटना है, और एक यहाँ से ले करके यहाँ पर आप कोई भी बैटरी होगा आपको वहाँ पर दिखता होगा ऐसे आपको सोल्डरिंग करने के लिए कि दिया होता है, तो उसमें आपको सोल्डरिंग जो है कर देना है। देखिए मैंने इसको कर दिया हूँ। अब ये 100% जो है काम करने लग जाएगा, और इसको आप सेट करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यूज़फुल 100% वर्क करता है। मैंने बहुत ही बैटरी ऐसे करके मैंने रिपेयर किया हूँ। आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कीजिए। थैंक यू वॉचिंग वीडियो।